अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो आज हम आपको सऊदीया की हरमैन ट्रेन का सफ़र करवाएंगे, तो चलिए हमारे साथ। तो ये जी हम आफ्टर बोर्डिंग प्लेन, आपको पहले टिकट चेक करवा के बोर्डिंग गेट से गुज़रना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे हम प्लेटफॉर्म पे ट्रेन का इंतज़ार करेंगे, और ट्रेन अभी तक तो प्लेटफॉर्म पे नहीं आई। जैसे ही आती है फिर आपको वी आर वेटिंग फॉर आवर ट्रेन ऑन प्लेटफॉर्म नंबर 4। So here 5 o'clock here in Jeddah. So we are waiting for the train. This is platform in Jeddah, Saudi Arabia for the Harmeen train, हाई स्पीड ट्रेन। यहाँ पे जो मिसिंग लग रहा है वो पकौड़ों वाली शॉप्स हैं और बहुत सारे कुल्ली। यहाँ पे कुल्ली कोई नज़र नहीं आ रहा। लेट्स ट्राई टू फाइंड आउट सम कुल्ली। आज यौम वतनी है तो ये माशाल्लाह पैट्रियोटिज़म का मुजाहरा कर रहे हैं। अल्लाह ताला सऊदीया को दिन रात तरक्की अता फरमाए जी, आमीन। ये वो अनाउंसमेंट है जो कहीं पे भी समझ नहीं आती, बहरहाल आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। ट्रेन का हॉर्न सेम लाइक एनी अदर ट्रेन। Here we are. यहाँ पे आपको कुल्ली मिलेंगे पर वो ट्रॉली के साथ।
बराबर फील नहीं आ रहा कि ट्रेन में है, बिकॉज बिल्कुल भी स्मूथ चल रही है बिल्कुल। अभी 88 किलोमीटर पर आवर, बट फील लाइक स्मूथ, फील लाइक बटर। आहिस्ता आहिस्ता स्पीड बढ़ती जा रही है और देखेंगे कि जिद्दा से मक्का के रास्ते में कितनी स्पीड ये इस्तेमाल करेंगे। खंबे बस गुजरते ही नहीं लग रहे हैं, नज़र नहीं आ रहा। 160 स्पीड ज़्यादा होते हुए।
हमें जद्दा से निकले तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं और हम मक्का का आधा रास्ता कवर कर चुके हैं। दुनिया का सबसे खूबसूरत और बेहतरीन शहर, द ब्यूटीफुल सिटी इन द वर्ल्ड इज़ मक्का, द होली सिटी, द होली मक्का। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह ताला का करम है कि जब दिल करता है हम मक्का के सफ़र पे निकल जाते हैं। आप सब लोगों के लिए भी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आप सब की ज़िंदगियां बेहतर करे, मामलात बेहतर करे और आपकी ज़िंदगियों में खुशियां लेके आए। और आप सब से भी रिक्वेस्ट है कि आप भी हमारे लिए ज़रूर दुआ करें जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं। लोगों ने अपने ठिकाने बनाए हैं, कोई बकरियां वगैरह रखते हैं, वो वहाँ पे पालते हैं और फिर वो सिटीज़ में सप्लाई करते हैं। I think 28 minutes। अभी जो है स्पीड कम कर रहे हैं, मक्का टर्मिनल आने वाला है, इस वजह से स्पीड को जो है वो कम किया जा रहा है। मैक्सिमम स्पीड जो अभी इसने जद्दा से मक्का यूज़ की है वो 300 किलोमीटर पर आवर थी। बाकी जो लॉन्ग रूट है लाइक मदीना वाला, जद्दा टू मदीना, अभी जद्दा टू मक्का था तो इस वजह से ये छोटा रूट है, इस वजह से इन्होंने 300 तक गए हैं। तो होप्स हो कि जब वो मदीना वाला रूट है उस पर 320 की जो है वो स्पीड यूज़ करते होंगे। और जद्दा टू मदीना जो डिस्टेंस है वो तकरीबन 400 समथिंग किलोमीटर है, जो ये विदिन 2 आवर्स कंप्लीट करते हैं, लेस देन 2 आवर्स। तो काफ़ी अच्छी सर्विस है, थोड़ी कॉस्टली है। जब आपको कोई अच्छी चीज़ चाहिए तो आपको पे करना पड़ता है। इसी तरह इसमें अगर आपने सफ़र करना है कंफर्टेबल, रिलैक्स एंड सेव योर टाइम, तो बेहतर है कि आप पे करें। नॉर्मल डेज़ में जो जद्दा से मदीना का फेयर है वो है 100 रियाल, और वैसे जो वीकेंड्स पे वो ज़्यादा हो जाता है। ये इकोनॉमी क्लास है, बिजनेस क्लास जो वो 300 से शुरू होता है, उसमें आपको खाने को भी मिलता है और मोर कंफर्टेबल सीट और ये वो। बट 2 घंटे का सफ़र है, उसमें कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप मदीना भी जाते हैं जद्दा से तो you can easily use economy class and save your money and time. Hope so you like this vlog और इसको शेयर करें। इंशाल्लाह मज़ीद ऐसी मज़ेदार सी वीडियो आप लोगों की खिदमत में लेके आता रहूँगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि। यहाँ पे ट्रेन ख़त्म, इसके आगे ट्रैक नहीं है।